अंधकार में बोलती मछली। कोरो 11 साल का जापानी लड़का था जो जन्म से गूंगा था। वह कभी बोल नहीं पाया, लेकिन सुनता सब था। न सिर्फ आवाज़ें बल्कि जल की लहरें, तेज़ हवा, बर्फ गिरने और मछलियों की उछाल में भी कुछ कहता हुआ महसूस करता था। लोग कहते, बेचारा बोल नहीं सकता, लेकिन कोरो जानता था, मैं नहीं बोलता क्योंकि मैं सुनता हूँ। कोरो का गांव जापान के एक पुराने द्वीप पर था, जहाँ हर साल मिजू मेगामी यानी जल देवी की पूजा होती थी। मान्यता थी कि जल में एक आत्मा बसती है और अगर कोई उसकी मौन भाषा समझ जाए तो वह बच्चे को छुपा हुआ ज्ञान दे सकती है। कोरो को हमेशा लगता था कि वही देवी उससे बात करती है। एक रात, पूर्णिमा की रात, कोरो समुद्र के किनारे बैठा था जब उसे एक पारदर्शी और चमकती हुई मछली दिखी। मछली ने कुछ नहीं कहा, लेकिन पानी में लहरें बन गईं, जैसे शब्द तरंग बन गए हों। कोरो ने आंखें बंद कीं और पहली बार अपने भीतर कुछ सुना। मैं तेरी आत्मा की गहराई से बोल रही हूँ। मछली ने संकेत किया और वह धीरे धीरे पानी में उतर गया। पानी ठंडा था, लेकिन उसके अंदर एक अजीब गर्म स्पंदन था, जैसे पानी नशा नहीं बल्कि दिशा बन गया हो। जैसे जैसे कोरो भीतर गया, उसने देखा अपनी माँ की आंखें, अपने पिता का अकेलापन, अपनी खुद की चुप्पी जो दरअसल एक भाषा थी। गहरे में उसे वही मछली फिर दिखी, लेकिन अब वह कोई मछली नहीं बल्कि एक चेहरा बन गई थी। न माँ न पिता, बल्कि उसकी अपनी आत्मा। उसने कुछ नहीं कहा, बस तरंगें भेजी। हर तरंग में एक शब्द, तू मौन नहीं है, तू तरल है, तू बहता हुआ शब्द है। कोरो मुस्कुराया और पहली बार अपने भीतर बोला। जब वह बाहर आया, लोग हैरान थे। उसने कोई आवाज़ नहीं निकाली, लेकिन उसकी आंखों से भाषा फूट रही थी। उसने मिट्टी पर चित्र बनाए, हाथों से हवा को तराशा, पानी से बच्चों को कहानियां सुनाई। अब वह गूंगा नहीं था, अब वह जलभाषी था। अगली पूजा पर पुजारी ने पूछा, क्या कोई बच्चा है जो जल की आत्मा से बात कर सकता है? कोरो ने आगे बढ़कर दोनों हाथ उठाए और समंदर की ओर देखा। पानी में उसी पारदर्शी मछली की एक हल्की चमक थी, जिसने एक आखिरी तरंग भेजी। अब तू मौन नहीं, तू अब जल की आवाज़ है। मौन कमजोरी नहीं, यह दूसरे आयाम की भाषा हो सकती है। हर बच्चा एक तरल भाषा लेकर आता है, जो ज़रूरी नहीं कि शब्दों से हो। जो गहराई में उतरता है वही अपनी सतह समझ पाता है। आत्मा बोलती है तरंगों, दृष्टि और संवेदना से।